नमस्कार, द प्रेस हिंदी आप देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ पूर्वी। छिंदवाड़ा में 9 बच्चों की मौत की वजह माने जा रहे कफ सिरप को पूरे मध्य प्रदेश में बैन कर दिया गया है, जिसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने एक सोशल मीडिया पोस्ट पर दी। ज्यादा जानकारी के साथ हमारे साथ प्रखर जुड़ रहे हैं, उन्हीं का रुख करते हैं। प्रखर, क्या है पूरा मामला? देखिए पूर्वी पिछले दिनों 24 दिन के अंदर 6 बच्चों की जान जाने का मामला छिंदवाड़ा में सामने आया था। तमाम जांच के बाद बात की जाए तो अलग अलग चीज़ों की जांच हुई, जिसमें पानी की जांच थी, दवाइयों की जांच थी। कफ और कोल्ड की शिकायत के जी। बाद इन बच्चों को हॉस्पिटल ले जाया गया था, जहां पर जब जांच हुई तो पता चला कि कोल्ड्रिफ और नेक्स्ट्रो डीएस नाम की 2 सिरप है जो कॉमन फैक्टर था, और उसके बाद जो किडनी इन्फेक्शन है इन बच्चों में दिखाई दिया था। दोनों सिरप को छिंदवाड़ा में पहले बैन किया गया, और अब जो है कोल्ड्रिफ सिरप जो थी उसे पूरे मध्य प्रदेश में बैन कर दिया गया है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इसकी जानकारी दी, जिसके बाद अगर बात करें तो कंट्रोलर फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस की तरफ से पूरे मध्य प्रदेश में जो है वो इसकी गाइडलाइंस भी जारी कर दी गई। गाइडलाइंस के मुताबिक अगर बात करें तो तमाम जो कोल्ड्रिफ के स्टॉक हैं उसे बैन कर दिया गया है पूरे मध्य प्रदेश में। जो भी स्टॉक अवेलेबल होगा उसे नष्ट करने के निर्देश जारी किए गए हैं, यानी कि पूरे प्रदेश में कोल्ड्रिफ जो है वो अब बच्चों को नहीं दी जाएगी। इसके पीछे का कारण ये है कि ये बताया जा रहा था कि जो कोल्ड्रिफ है इसके अंदर ऐसे पदार्थ पाए जाते हैं जो बच्चों के लिए नुकसानदायक साबित हो सकते हैं, जिसका सीधा असर छिंदवाड़ा में भी देखने को मिला। सीधा किडनी पर असर जो है वो इस सिरप ने किया था, और जिसके चलते 6 बच्चों की शुरुआती तौर पर जो है वो जान जाने की खबर थी। ये पूरा आंकड़ा अब जो है वो बढ़ गया है। पहले कुल मिलाकर 10 बच्चों पर इसका असर हुआ था, जबकि अब जो है नया आंकड़ा, ताज़ा आंकड़ा, कुल मिलाकर 14 बच्चे इससे अफेक्ट हुए हैं, जिनमें से अब तक कुल 9 बच्चों की जान जा चुकी है। 4 बच्चे अभी भी अगर बात करें तो नागपुर में भर्ती हैं और सीरियस कंडीशन में बताए जा रहे हैं। जी जी, बिल्कुल प्रखर, किस आधार पर यह फैसला हुआ है? क्या जो सिरप के सैंपल आईसीएमआर में टेस्ट के लिए भेजे गए थे, उसकी कोई रिपोर्ट अभी सामने आई है क्या? देखिए पूर्वी अलग अलग सैंपल्स एनआईवी और आईसीएमआर भेजे गए थे टेस्ट के लिए। दोनों सिरप के जो सैंपल है वो आईसीएमआर भेजे गए थे। इसके लिए भी एक लंबा वक्त हो गया है, लेकिन अब तक इसकी कोई जांच रिपोर्ट सामने नहीं आई है। जी। कहा यह जा रहा है कि आईसीएमआर ने अब तक इसकी कोई रिपोर्ट साझा नहीं की है। हालांकि ये जो फैसला हुआ है, ये अगर मैं मुख्यमंत्री के सोशल मीडिया के पोस्ट के हिसाब से अगर बात करूं तो मुख्यमंत्री ने भी इसको लेकर जानकारी दी है कि ये जो फैसला किया गया है ये तमिलनाडु सरकार के एक फैसले के बाद हुआ है, क्योंकि कोल्ड्रिफ तमिलनाडु के कांचीपुरम में मैन्युफैक्चर होती है, कांचीपुरम में इसकी फैक्ट्री है। और जब ये मामला सामने आया, क्योंकि ऐसा ही एक मामला राजस्थान में भी सामने आया था, हालांकि राजस्थान में सीवियरिटी इतनी ज्यादा नहीं थी, लेकिन 2 राज्यों से जब इस तरीके का मामला सामने आया तो तमिलनाडु सरकार ने भी इसकी जांच की थी, और 48 घंटे की जांच के बाद कोल्ड्रिफ को तमिलनाडु में बैन कर दिया गया था। ना उसका वहां पर प्रोडक्शन हो सकता है अब, ना वो जो मरीज है उनको दी जा सकती है। और इसी फैसले के बाद, इसी फैसले को आधार में रखते हुए मध्य प्रदेश सरकार ने भी ये निर्णय लिया है, और इसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री ने अपने पोस्ट के अंदर शेयर की है। पूर्वी जी, बिल्कुल प्रखर, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये कि बीते 24 दिनों में 9 मासूमों की जान चली जाती है। क्या अब तक किसी जिम्मेदार पर कोई कार्रवाई हुई है? देखिए पूर्वी सबसे बड़ी बात और अहम बात यहाँ पर तो ये है कि अब तो ये जो कोल्ड्रिफ है इसे बैन कर दिया है मध्य प्रदेश में, लेकिन एक दिन पहले मध्य प्रदेश के स्वास्थ्य मंत्री और डिप्टी चीफ मिनिस्टर राजेंद्र शुक्ला का एक बयान आया था, जिसमें आउटराइट उन्होंने कोल्ड्रिफ या फिर दूसरे सिरप को इस पूरे घटनाक्रम में जिम्मेदार मानने से इनकार कर दिया था। उन्होंने उस दौरान कहा था कि मामला गंभीर है, लेकिन सिरप से हुआ है,
इसकी संभावना नहीं है। उन्होंने कहा था ये तो तय है कि सिरप जिम्मेदार नहीं है, लेकिन अब मोहन सरकार ने फैसला करते हुए सिरप बैन कर दिया है। दूसरी तरफ अगर बात करें तो इस पूरे मामले में किसी भी जिम्मेदार पर अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है। यहाँ तक कि अब तक किसी को भी सीधे तौर पर जिम्मेदार करार नहीं दिया गया है। यहाँ तक कि पूर्वी अगर मैं बात करूं तो जिन 2 डॉक्टर्स की प्रिस्क्रिप्शन कॉमन दिखाई दिए थे, जिसमें एक डॉक्टर प्रवीण सोनी थे जो परासिया के सरकारी अस्पताल में बच्चों के डॉक्टर हैं, उनके प्राइवेट क्लिनिक से प्रिस्क्रिप्शन हुआ था। साथ ही एक डॉक्टर अमन सिद्दीकी है, उनके यहाँ से भी ये प्रिस्क्रिप्शन हुए थे। इन 2 डॉक्टर्स पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। हालांकि अगर बात करें तो फूड डिपार्टमेंट की जो टीम है छिंदवाड़ा में मौजूद थी कई दिनों से, उन्होंने अब हाल ही में जो हमें जानकारी मिल रही है अलग अलग मेडिकल स्टोर से कोल्ड ड्रिफ्ट के अलावा 2 इंजेक्शंस के भी सैंपल लिए हैं। यहाँ पर ये कहना गलत नहीं होगा कि सिरप के अलावा भी कुछ और जो दवाइयां हैं वो जिम्मेदार हो सकती है। इसकी भी कहीं ना कहीं जांच जो है वो चल रही है, लेकिन किसी को भी अब तक ना जिम्मेदार ठहराया गया है और ना ही किसी पर अब तक कोई कार्रवाई हुई है। महज कोल्ड ड्रिफ्ट को बैन किया गया है। जी बिल्कुल प्रखर, और इस दर्दनाक घटना ने न सिर्फ शहर को बल्कि पूरे प्रदेश को झकझोर कर रख दिया है। अब देखने वाली बात होगी कि ये कार्रवाई सिर्फ एक बैन तक सीमित रहती है या फिर दोषियों पर सख्त कार्रवाई भी होगी। फिलहाल आपका भी तमाम जानकारी साझा करने के लिए बहुत शुक्रिया।